जो स्टेटमेंट मैंने आज से एक महीना पहले दिया था और उस स्टेटमेंट को लेकर के पूरे गुजरात में और उसके बाद हर जगह पर बवाल उठा उसी स्टेटमेंट पर मैं कायम हूं मैं मेरा स्टेटमेंट नहीं बदल सकता ये कहा गया मुझे मेरे पास मैसेज भेजा गया वो सीसीटीवी वहां पर रिकॉर्ड कर चुका है सारा ये कि सूर्य सागर जी से माफी मंगवा लो वो कह रहे हैं जो उस तख्तों पर बैठे जिसके लिए हमने छब्बीस साल दिए जिनकी रक्षा करने के लिए जिनको सर्वोपरि स्थान देने के लिए हमने अपने जीवन को तव पर लगा दिया अनगिनत धमकियां आती है अलकायदा तक हमें धमकी दे चुकी है एक वर्ष पहले किसके लिए और वे लोग यह कह रहे हैं कि सूर्य सागर जी अगर माफी मांग ले तो प्रकरण समाप्त हो जाएगा ध्यान रखना तुम्हें नंगा ना कर दे आचार्य सूर्य सागर तो नाम नहीं मेरा मुझे डर नहीं है बस मैंने यहां इसलिए लिखा कि मुझे मेरे मृत्यु की मेरी साजिशें रची जा रही है सूर्य सागर महाराजे को आश्रम में ना पाड़ी दी थी सूर्यसागर सूर्य सागर तेजाबी भाषा में कहूँ के मंजूरी वगैरह कोई छूट आपी और मेरे आश्रम में जिनका मैं समर्थन करता हूं उनमें से एक भी व्यक्ति मेरे आश्रम में मुझे मुलाकात करने के लिए ना आए मेरे आश्रम में कोई भी पॉलिटिकल व्यक्ति प्रवेश नहीं करे मेरे बिना परमिशन यहां पर केवल मेरे वडोदरा के सांसद

आज तक 26 साल तक जब तक मैंने भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े होकर के इनके लिए अनेकों शत्रु बनाए इनके लिए आवाज उठाई इनके लिए लड़ा हूं गालियां खाई अपमान सहन किए और ये लोग अब मुझे कह रहे हैं कि ये लोग नहीं एक बागड़ बिल्ला कहता है पेपर में लिखवाता है आज मुझे बात हुई उसके साथ बाईस मिनट कह रहा था कि मैंने तो नहीं दिया तुम्हारे बारे में तो तेरे अलावा होगा ही कौन जो मेरे खिलाफ जाकर के खड़ा हो जाए स्टेटमेंट देने जैन मुنيه પોતાનો વિડિયોમાં દાહોદમાં 6 વર્ષની બાળકીની હત્યા અને પશ્ચિમ બંગાળમાં યુתיની સાથે बलात्कारની ઘટનાને વણી લઈને નિશાન તાક્યું સાથીઓ કલ એક 6 વર્ષની માસૂમ લડકી કા बलात्कार હો ગયા દાહોદ જિલ્લા મે એક 6 વર્ષની માસૂમ કા बलात्कार ઇસ ગુજરાત મે હુઆ બંગાલ મે એક લડકી કા बलात्कार હુઆ તાળીયા બચાઈ બસ કેન્ડલ માર્ચ લેકર કે સાલોને કેવલ ઓર કેવલ ઉસ લડકી કે લિયે નિષેધાત્મક આચરણ કી આવાસ प्रकरण बंद हो गया एक बच्ची हमारे संसार में हमारे से विमुख हो गई और एक बच्ची का कल केवल छह साल की मासूम लड़की उसका कल बलात्कार हुआ रहा सूर्य सागर महाराज कोने बतावा मांगे थे शक्ति प्रदर्शन को संबोधित रहा है सूर्य सागर महाराज जो सत्ता पर बैठे हुए कुछ बागड़ बिल्ले है मेरा शक्ति प्रदर्शन देखना चाहते हैं तो तुम्हें जल्दी ही शक्ति प्रदर्शन अचानक ही सही मैं दिखाऊंगा નો આક્રોશ એમને એમ તો બહાર નથી આવ્યો તેમના અગાઉના વિડીયો બાદ ઘણા લોકોને તકલીફ હોય તેવું સ્પષ્ટ જણાઈ રહ્યું છે ત્યારે સવાલ છે કે સરકાર અને સત્તા સ્થાને બેઠેલા લોકો સાચી ટીકા પસ્તી કેમ નથી તેઓ પોતાની નિષ્ફળતા નો સ્વીકાર કેમ નથી કરતા ત્યારે સનાતન ધર્મનો ઠેકો લેનારી સરકારની નિષ્ફળતા સામે એક જૈન મુનિ સવાલ ઉઠાવે તો તેમની વિરુદ્ધ ષડયંત્રો રચવા કેટલા વ્યાજબી છે અગાઉના વિડીયોમાં જૈન મુનિ સૂર્યસાગર મહારાજે વડોદરામાં માનવ સર્જિત પૂરને લઈને બળાપો ઠાલવ્યો હતો તેમણે ભાજપના નેતાઓના નામ લઈને તેમની ઝાટકણી કાઢી હતી ત્યારે આ નવા વિડીયોએ ફરી ચકચાર મચાવી છે બ્યુરો રિપોર્ટ